आइए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं पेट्रोल इंजन। तो ये है 3900 सीसी V8 ट्विन टर्बो DOSC 32 वॉल्व गैसोलीन डायरेक्ट इंजेक्शन वाटर कूल्ड ड्राई सम्प लुब्रिकेशन Ferrari F154BH पेट्रोल इंजन। 611 हॉर्स पावर है, 760 Nm टॉर्क है। 0 से 100 की स्पीड पड़ गई 3.4 सेकंड्स में। 0 से 200 की स्पीड पड़ गई 9.7 सेकंड्स में। 320 km/h की टॉप स्पीड है और 8 का एवरेज मिलेगा 80 लीटर के फ्यूल टैंक से। यही इंजन पोर्टोफिनो M, GTC4 लुसो T और कैलिफोर्निया T में भी यूज होता था। थोड़ा मॉडिफाई करके ये इंजन 488, F8, SF90 और 849 टेस्टारोसा में भी यूज हो रहा है। जियानलुका पिवेटी ने इस इंजन को डिजाइन किया है। मज़राटी के V6 नेट्यूनो इंजन के कई कैरेक्टरिस्टिक्स इसी इंजन से लिए गए हैं। 1987 F120A V8 इंजन के बाद ये पहला टर्बोचार्ज फेरारी रोड इंजन है।